So the question is, page number 70, everyone open page number 70. Page number 70, everyone open. So all the MCQ questions already I have discussed. Yes or no? Yes, sir. सारे एमसीक्यू का आंसर आप लोगों के पास है ना, सारा डिस्कस किया है. अगर जिसके पास नहीं भी है सो फॉर योर रेफरेंस क्विकली आंसर मैं लिख दे रहा हूँ, ठीक है ना. यू कैन टिक मींस आप क्रॉस चेक कर सकते हैं, ठीक है. देन आई विल डिस्कस द नेक्स्ट कॉन्सेप्ट, दैट इज मींस व्हाटएवर आई हैव टू डिस्कस टुडे. सो फर्स्ट क्वेश्चन एमसीक्यू क्वेश्चन जो है उसका आंसर जो होगा फॉर नेक्स्ट. ऑलरेडी ये सब डिस्कस हो चुका है. फॉर योर रेफरेंस again I am giving the answer. Second one is one. For the third question number third, the answer is all of these. Fourth one means D. The answer is zero. Fifth one, answer is negative. Sixth one, answer is 11. All the MCQ question answer. जो भी एमसीक्यू क्वेश्चन है उसका ये आंसर है. ओके यस सर. नाउ द नेक्स्ट वन इज यस नो सर. आवर टुडे डिस्कशन इज दिस पार्ट. सेकंड क्वेश्चन, व्हाट इज द सेकंड क्वेश्चन. राइट द वैल्यू टेकन By the control variable in the following for statement. See here everyone, in the following for statement. So first question is for x is equal to 5 to 10, step value is 2. So here for statement, and here you write the values. What is the values? So for the first question, for x is equal to 5 to 10, step value is 2. So step value, first time the value of x is 5. Second time step value, since step value is 2. And 2 is positive 2, not negative 2. 2 likha means plus is here hidden. Okay, so positive 2 means the next time the value of counter variable. See here, this variable is called as counter variable. MCQ question exam hoga aap log ka. Isi chapter se question aane wala hai. So question aise aa sakta hai. Ye statement diya rahega. Pucha jayega ki which one is the counter variable. In the given statement, which one is the counter variable? So the answer is x is the counter variable. Samajh mein aa raha hai? So write the value taken by the counter variable. Counter variable ka matlab yahan par ho gaya x. ठीक है ना, काउंटर वेरिएबल. दिस इज द इनिशियल वैल्यू ऑफ द काउंटर वेरिएबल. ये मैं बार बार सब पॉइंट बता रहा हूँ, एमसीक्यू क्वेश्चन रहेगा, ठीक है ना. इसी चैप्टर से क्वेश्चन है. एक्स इज द कंट्रोल वेरिएबल, 5 इज द इनिशियल वैल्यू ऑफ द कंट्रोल वेरिएबल, 10 इज द फाइनल वैल्यू ऑफ द कंट्रोल वेरिएबल, स्टेप इज अ कीवर्ड एंड 2 इज द स्टेप वैल्यू. इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट जो करना है वो 2 है, ठीक है. तो द क्वेश्चन जो दिया हुआ, अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन राइट द वैल्यू टेकन बाय द कंट्रोल वेरिएबल. तो कंट्रोल वेरिएबल इनिशियल वैल्यू 5 है. इनिशियल वैल्यू ऑफ द कंट्रोल वेरिएबल इज 5. सो फर्स्ट टाइम द वैल्यू ऑफ कंट्रोल वेरिएबल इज 5. सेकेंड टाइम so 5 will be incremented by 2. Why? Because the step value is 2. So 5 plus 2 is 7. Next time the control variable value will become 7 plus 2, 9.
7 plus 2, 9. Next time the value of control variable will be 11. But here the final value is 10 only. So 11 we cannot include. Theek hai na? Yes, everyone. Yes. So the answer is 5, 7, 9. Now the next one is for x is equal to 20. For x is equal to 20, 2, 1. Step value is negative. Hai yahan pe. See here. The symbol itself is given, negative symbol. Means here decrement hoga, decrease hoga sab kuch. Here the control variable is x. Initial value of the control variable is 20. Final value of the control variable is 1. Step is a keyword. For is also a keyword. For is a keyword. Keyword means reserve word. Kuch uska reserve meaning hota. Theek hai na? That we cannot take as a name of a variable. Variable ka naam hum log for nahi le sakte. See here. हम लोग ऐसा नहीं लिख सकते कभी भी, ठीक है ना? ये क्या हुआ हमारा, ये इनिशियल वैल्यू ऑफ द वेरिएबल, और वेरिएबल का नाम हम कभी भी फॉर नहीं ले सकते, क्यों? इसका एक रिजर्व मीनिंग है, ठीक है ना? रिजर्व मीनिंग है, इसको हम लोग वेरिएबल नहीं ले सकते हैं. कीवर्ड का मतलब यही होता है. सो वी कैनॉट टेक स्टेप, स्टेप भी हम लोग नहीं ले सकते. वाई? बिकॉज स्टेप जो है हमारा कीवर्ड है, रिजर्व मीनिंग है इसका, ठीक है ना? हम लोग स्टेप भी नहीं ले सकते हैं, ठीक है? सो द क्वेश्चन इज फॉर x इज इक्वल टू 20 टू 1, स्टेप वैल्यू इज -5. सो व्हाट इज द वैल्यू ऑफ द कंट्रोल वेरिएबल? सो फर्स्ट टाइम द वैल्यू ऑफ द कंट्रोल वेरिएबल इज 20. नेक्स्ट टाइम 15. नेक्स्ट टाइम -5 मींस 15. नेक्स्ट टाइम इज 10. नेक्स्ट टाइम इज 10. नेक्स्ट टाइम इज 5. नेक्स्ट टाइम इज 5 एंड नेक्स्ट टाइम इज 1. नहीं, वन कैसे होगा? फाइव के बाद फाइव में से फाइव माइनस करेंगे, जीरो होगा. लेकिन हमको क्या करना है, वन तक ही जाना है. सो जीरो विल नॉट बी इंक्लूडेड, ओनली फाइव तक ही होगा. ओके, यस सर. एवरीवन, सो दिस इज 20, दिस इज 19, दिस इज 18. ऐसे ही हम करते करते कहां तक जाएंगे? सपोज 10 गए, 9, 8, 7, लाइक दिस 6. Then 5, 4, 3, 2, 1. Now try to understand here, everyone. And then after 1, you will get 0. 1 ke baad 0 aega. So first time value is 20. So this one. Ab isme se minus 5 karenge to kya hoga? 15 aega. Wo yahan pe hoga, some in this position. Right? After that, 10. After that, 5. After that हमारा क्या है? जीरो होगा. लेकिन हमारा यहाँ पर देखिए रिस्ट्रिक्शन क्या है, फाइनल वैल्यू वन ही है. अब वन से हम आगे नहीं जा सकते हैं, ठीक है ना? सो ओनली फाइव. दिस पॉइंट इज गोइंग इन योर ब्रेन, यस और नो? यस सर. यस. सो नेक्स्ट क्वेश्चन इज सी. क्वेश्चन नंबर सी इज फॉर एक्स इज इक्वल टू कंट्रोल वेरिएबल. इक्वल टू इज एन असाइनमेंट ऑपरेटर. इक्वल टू इज एन असाइनमेंट ऑपरेटर. इक्वल टू इज एन असाइनमेंट ऑपरेटर. 100 इज द इनिशियल वैल्यू ऑफ द कंट्रोल वेरिएबल. 2 is a keyword. 2 is a keyword. 105 is what? 105 is the final value of the control variable. अब देखिए initial value of the control variable 100 है और final value क्या है? 105 है. 105. Initial से final का value यहाँ पे ज्यादा है. इसका मतलब हमारा step value जो यहाँ पे step value declare नहीं है. इसका मतलब क्या होता है? स्टेप वैल्यू जब भी नहीं दिया रहता तो डिफॉल्ट आपका ये वन है. डिफॉल्ट जब नहीं लिखा रहेगा तो ऑटोमेटिक वन क्या होगा ना, कंप्यूटर जब हम लोग प्रोग्राम रन करते हैं ना, जो हम लोग क्लिक करते हैं ना F5 बटन पे या किसी बटन पे क्लिक करते हैं ना रन करने के लिए, तो उस बटन पे जब क्लिक करेंगे ना तो ऑटोमेटिकली कंप्यूटर वहां पर ऐड कर देगा. कंप्यूटर ऐड करेगा मतलब कंपाइलर होता है, ठीक है ना? कंपाइलर ऑटोमेटिकली ऐड कर देगा, हमें ऐड करने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना? तो ये ऑटोमेटिकली वो ऐड हो जाएगा, ठीक है? सो जब नहीं दिया हुआ इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट तो डिफॉल्ट वैल्यू इज 1.
default value is 1. Now here what is the answer, everyone? So 100, then 101, then 102. 105 will not be there or will be there. So everyone check here. First we have to check. प्रैक्टिकली हम लोग इसको चेक कर लेते हैं, उसके बाद ही इसके बारे में बोलेंगे कि 100 होगा या नहीं होगा, 105 होगा या नहीं होगा. क्लियर एवरीवन? स्क्रीन इज विजिबल टू एवरीवन? सारे लोग का स्क्रीन दिख रहा है ना? यस सर. यस सर. जब भी प्रोग्राम लिखते हैं तो हम लोग सीएलएस स्टेटमेंट लिखते हैं क्लियर ना स्क्रीन. इतने दिन में तो ये पता चल ही गया होगा फॉर x = 100, x = 100 Yes, sir. Means this one is also included. So, यहाँ पर आपका आंसर जो होगा 105 included होगा. 105 is included. 105 also you have to include. ठीक है? 105 also. Now next question is D. Next question is D. D. For x is equal to 4 to 6. 4.5. Step value is 0.5. For x is equal to 4 to 6, step value is 0.5. Now here, the answer of this value may kya hoga? 4. First time it is 4. Next time 4.5. Next time 5. And next time 5.5. Now 6 will be also included. 4.5. Over? 6.5. Yes, sir, done. So this yes, is sir, answer. Done. Yes, sir. So this is the answer. So here, sir, can we do question number 2 in book? So yes, in the book also you can do, or if you want, you can do in the copy also. No problem. Sir, I have done in book. Okay, so very within less number, what is the magic here is very less means within less time we can do the homework. Agar aapko pata rahega to homework bahut hi kam samay mein effort aapko nahi lagega bana sakte hain. Dusra ye hai ki agar aapko pata rahega sara concept to within 2 minutes we can give the exam of computer PTA. Agar aapko pata hai only this homework or more. This is the homework only. If you know, अगर आपको पता है तभी ये आंसर लिख पाएगा. जिसको नहीं पता रहा वो कहाँ से लिखेगा? Yes sir. Yes. In the same way exam also PTA exam होगा. अगर आपको पता रहेगा तो आंसर जो होगा within 2 minutes you can give the exam. Your exam will be finished. अगर नहीं पता है whole day भी बैठे रहेगा नहीं होने वाला. ठीक है? So yes sir. Yes. Last time, see here everyone. Question will be from here. Here meaning is, ये जो दिया हुआ ना इस तरह का कुछ दिया रहेगा, question रहेगा like this here, for this statement is given. So, what is the control variable? Identify the control variable in this one. जो मान लीजिए question दिया है for x is equal to 4 to 100 like this. Next up. X print जो next class होगा ना कल में हम practice करेंगे PT8 के लिए print of X. So here the question will be like this. What is the step value in this question? This question will be given. Write the step value for the given question. What is the step value of the given question? Options will be like this: 0, 1. Minus 1 and 100. So which one is the correct answer? Sir, 1. So 1 is the correct answer. Why the
default value of step is 1. So 1 is the right answer. Okay. So in this way question will be there, like which one is the control variable? Control variable. Same spelling mistake is here, said variable. Variable. So which one is a control variable? Option will be like this. C is fog. Second B X. C 2 and D next. So which one is the correct answer? Sir, X. X is a control variable. Now X is a control variable. Next one is question will be like this. What is the initial value of the control variable? Control variable X. What is the initial value of the control variable X? Answer will be, options will be like this. 4 B 100 0 or D is, C is not 0, C is 1 and D is 7. So none. Sir, 1. Now see, none one. Of these. So 1 is sir, 1. Control, see here, what is the initial value of control variable? So control variable kaun hai? X hai. Aur X ka initial value 4 hai. 1 aayega kahan se? 1 is the state value here. State value 1 hai. Theek hai na? So question will be like this. Same here, what is the final value of the control variable? Same option will be there, answer is 100. Samajh mein aa raha? Yes, sir. Yeah. Yes, sir. So question number second अभी discuss मैं कर दिया और अभी तक जो भी मैंने discuss किए हैं इसके बाद हम लोगों को जो पढ़ना है if condition होता है if condition में program अभी हम लोग करेंगे screen दिख रहा है ना सारे लोगों को yes sir yes sir तो last class में अगर आपको याद होगा तो हम लोग डिस्कस कर रहे थे कि टू नंबर्स इज गिवन व्हिच वन इज ग्रेटर वी हैव टू राइट द प्रोग्राम फॉर दिस व्हिच वन इज ग्रेटर फॉर दिस वी हैव टू राइट द प्रोग्राम सो सी हियर एवरीवन अप टू हियर नाउ सी आई एम राइटिंग द प्रोग्राम जस्ट वेट एवरीवन नाउ सो फर्स्ट स्टेटमेंट इज CLS क्लियर द स्क्रीन अब हमको दो नंबर चाहिए सो हम लोग डायनेमिकली नंबर लेंगे फिक्स्ड नंबर नहीं लेंगे ठीक है ना सो प्रिंट एंटर फर्स्ट नंबर ये हमारा मैसेज जाएगा किसको यूजर को जो भी हमारा एंड यूजर होगा उसको ये मैसेज जाएगा इनपुट नम वन जस्ट वेट एवरीवन सिस्टम इज hanging screen is visible to everyone yes sir Yes, sir. See, so print, enter. First number. So dynamically I want, so input number. Input number. Input what is that? Yes, see, don't discuss anything. Input automatically it is deleting. Just wait, everyone, for a minute. Yes, enter first. Number. Now here input num1.
हाँ सेकंड वाले प्रिंट प्रिंट एंटर सेकंड सेकंड नंबर ना इनपुट नम टू सो वी हैव टू नंबर्स ओके सो नाउ सी हियर क्लिक ऑन रन स्टार्ट एंटर द फर्स्ट नंबर 44 एंटर द सेकंड नंबर 22 ठीक है यहां तक मेरा प्रॉपरली वर्क कर रहा है तो अब मुझे क्या करना है कंडीशन लिखना है कि इफ नम वन इज ग्रेटर देन ना सी अब मुझे क्या करना है बड़ा इसमें कौन है वो पता करना है इन दोनों नंबर में बड़ा कौन है और छोटा कौन है वो मुझे पता करना है तो सी है मैं यहाँ पे दो वेरिएबल लेते हैं बिग और स्मॉल बिग में जीरो और स्मॉल में जीरो करते हैं ठीक है ना अब यहाँ पर कंडीशन लिखते हैं इफ नम वन इज ग्रेटर देन नम टू अगर नम वन हमारा बड़ा होगा इफ नम वन इज ग्रेटर देन नम टू then see here then अगर num1 जो है num2 से बड़ा होगा then big is big one is which one num1 is the big one num1 is the big one and small one is which one num2 num2 is the smaller one ठीक है ना else big is equal to otherwise big is what big is equal to num2 big is equal to num2 and small is equal to num1 and if print everything I will explain just wait for a minute first I have to write this program enter and print bigger number is print bigger number number out of bigger number write only this bigger number is equal to big and print smaller number number equal to this small Now see here everyone, I am click on run, click on start. I enter first number is 11, enter second number, 33. So bigger number is which one? 33, smaller number is 11. Ab dhyan se dekhiyega, first time maine jo number enter kiya, 11 enter kiya hai, aur second time mein maine 33 enter kiya hai. So first time mein jo number maine input kiya, wo smaller number hai. ठीक है ना और मैसेज भी आप नीचे देखिएगा स्मॉलर नंबर 11 आ रहा और बिगर नंबर 33 आ रहा मतलब मेरा प्रोग्राम वर्क कर रहा है कि नहीं इसको चेक करने के लिए फर्स्ट टाइम अब हम बड़ा नंबर एंटर करेंगे सेकंड टाइम स्मॉलर चेक करेंगे ठीक है ना तो क्लिक ऑन दिस स्टार्ट एंटर फर्स्ट नंबर 44 एंटर सेकंड नंबर 55 एंटर सेकंड नंबर 22 सो बिगर नंबर इज 44 स्मॉलर नंबर इज 22 इफ यू रन 10 टाइम्स ऑल्सो इट इज वर्किंग प्रॉपरली ठीक है ना अगर हम इसको जितने बार भी रन करेंगे तो ये प्रॉपर वर्क करेगा सी एंटर फर्स्ट नंबर 55 एंटर 22 सेकंड नंबर बिगर नंबर इज 55 स्मॉलर नंबर इज 22 नाउ रन दिस आई विल एक्सप्लेन दिस प्रोग्राम वेट फॉर अ मिनट फर्स्ट 66 एंटर सेकंड नंबर 22 सो इट इज वर्किंग प्रॉपरली अब ये जस्ट सी हियर एवरीवन In the screen, try to understand here, everyone, line by line. What I have done is, so first time I have written CLS, print, enter first number,
ठीक है, ये जो हमारा क्या होगा CLS का मतलब क्लियर द स्क्रीन, ये जो स्टेटमेंट लिखे इसका मतलब हुआ हमारे स्क्रीन पे क्या आएगा मैसेज आएगा एंटर फर्स्ट नंबर और यहाँ पर एक क्वेश्चन मार्क आएगा, इतना लिखने का मतलब ये हुआ। अब हमको क्या करना पड़ेगा, एक इनपुट स्टेटमेंट यूज करेंगे, इनपुट नंबर हम यूजर यहाँ पे मान लीजिए 44 एंटर किया, ठीक है ना, 44 एंटर किया, ट्राई टू अंडरस्टैंड, यूजर ने 44 एंटर किया तो हमारा एक नम जो वेरिएबल है नम वेरिएबल में 44 चला गया, ठीक है। अगेन आई विल गिव वन मोर मैसेज टू द यूजर, प्रिंट एंटर सेकेंड नंबर, एंटर सेकेंड नंबर, सो सेम मैसेज विल बी इन द ब्लैक स्क्रीन दैट इज नोन एज कंसोल, सी हियर सेकेंड नंबर मैसेज एंड वन इफ यू, देन नेक्स्ट स्टेटमेंट इज इनपुट नम टू। अब इनपुट नम टू लिखा है इसका मतलब है यहाँ पर एक क्वेश्चन मार्क आएगा और आपको ब्लिंक करेगा कर्सर यहाँ पर, तो सपोज मैंने 55 एंटर किया, वो 55 हमारा नम टू में चला जाएगा, सी हियर नम टू में चला गया। ठीक है ना, ये बैकग्राउंड में हो रहा है, जो आप अगर 44 एंटर कीजिएगा तो यहाँ पे 44 जाएगा, 55 एंटर कीजिएगा तो 55 जाएगा, तो ये दिस वन इज डायनेमिक, एवरी टाइम इफ यू रन द वैल्यू विल चेंज, सपोज वी हैव एंटर 44 सो हियर विल बी 44, हियर वी हैव एंटर 55 सो हियर विल बी 55, नेक्स्ट टाइम इफ यू रन हियर यू विल एंटर सपोज 66 सो नम वन में 66 जाएगा, नम टू में अगर 100 आप डालते हैं तो यहाँ पे 100 जाएगा, राइट। Now the next one is, अब मुझे ये यहाँ पर तो देख के पता चल रहा है कि नंबर में 44 है, नंबर में 55 है, तो नंबर 2 बड़ा है, लेकिन एवरी टाइम दिस वन इज चेंजिंग। अब इसके लिए हमको कुछ लॉजिक लिखना पड़ेगा, क्या लिखेंगे, हमको क्या करना है कि स्मॉलेस्ट और बिगेस्ट फाइंड आउट करना है, तो मैंने एक वेरिएबल लिया स्मॉल और बिग और दोनों में मैंने 0 रख दिया, सो हियर मैंने क्या किया कि बिग एक वेरिएबल लिए उसमें भी 0 है और स्मॉल एक वेरिएबल लिए उसमें भी 0 रख लिए, ठीक है। अब मुझे ये जो वैल्यू है 44 55 है, सो सी हियर, अब मैं यहाँ पे चेक कर रहा हूँ इफ विच वन, नम वन इज ग्रेटर देन नम टू, इफ नम वन इज ग्रेटर देन नम टू, अगर ये कंडीशन ट्रू होगा, मैं ये लिख रहा हूँ कि अगर ये कंडीशन ट्रू होगा, इफ नम वन इज ग्रेटर देन नम टू, हमको नहीं पता है, हम तो यहाँ पे 44 और 55 डाल दिए हैं तब ना हमको पता चल रहा है कि ये बड़ा है, लेकिन एवरी टाइम दिस वन भी चेंज, तो हर टाइम क्या होगा मुझे पता नहीं है, तो फर्स्ट सपोज इसीलिए हम क्या देख कर रहे हैं कि चेक कर रहे हैं कि वेदर नम वन इज ग्रेटर देन नम टू और नॉट, सो इट विल फर्स्ट मीन्स इट विल आइदर रिटर्न ट्रू और फॉल्स, ये ट्रू भी रिटर्न कर सकता है फॉल्स भी रिटर्न करेगा, सो सी हियर, तो मैं लिख रहा हूँ कि अगर जब ये ट्रू रिटर्न करेगा इसका मतलब क्या होगा, इसका मतलब ये होगा कि हमारा नम वन जो है बड़ा होगा, तो मैं लिखता हूँ यहाँ पर कि बिग इज इक्वल टू बिग, तब कौन होगा नम वन हो जाएगा, और उस केस में जब बिग नम वन होगा तो स्मॉल जो होगा क्या होगा नम टू हो जाएगा, ठीक है ना। अब देखिए ये कंडीशन जब ट्रू होगा उस समय का बात ये है कि बड़ा जो होगा नम वन हो जाएगा, छोटा जो होगा नम टू होगा, अगर कंडीशन फॉल्स हो जाएगा तो इसके लिए हम लोग यहाँ पे लिखेंगे कंडीशन जब फॉल्स होगा तो एल्स लिखते हैं, एल्स में लिखेंगे क्या, कंडीशन फॉल्स जब होगा तो बिग हमारा क्या होगा नम वन ग्रेटर देन नम टू, ये कंडीशन जब फॉल्स होगा तो नम टू हमारा बड़ा हो जाएगा, नम टू जो है हमारा बड़ा होगा, नम टू जब बड़ा होगा तो उस केस में स्मॉल हमारा कौन सा हो जाएगा नम वन हो जाएगा, सारे लोगों को समझ में आ रहा है, यस एवरीवन, यस सर, सो यस सर, रियली एवरीवन इज एबल टू अंडरस्टैंड और नॉट, समझ में आ रहा है कि नहीं, और ऐसे ही यस यस कर रहे हैं, यस एवरीवन टेल मी, यस सर, सो यस, सो दिस इज द कंडीशन आई हैव टू राइट, आफ्टर दैट हम लोग बाहर निकल के मींस ये इफ और एल्स हमारा साथ ही साथ चलता हो, ये सिंटैक्स है, इफ लिखे तो एंड इफ लिखेंगे, मींस यहां पर हमारा इफ क्लोज हुआ, यहां पर जाके इफ एंड ये पूरा साथ ही चलता है, ठीक है ना, ये इफ ये ट्रू होगा तब का कंडीशन है
ये कंडीशन जब ट्रू होगा तो ये टोटल एग्जीक्यूट होगा, और कंडीशन जब ये फॉल्स होगा तो ये वाला पार्ट एग्जीक्यूट होगा, ठीक है ना। एंड फाइनली आई एम राइटिंग हियर प्रिंट बिगर इज इक्वल टू बिग इज इक्वल टू बिगर बिगर नंबर इक्वल टू ब्रैकेट में यहाँ पर आकर हमारे पास क्या है बिग में वैल्यू बिगर है और प्रिंट किए स्मॉलर नंबर इज इक्वल टू डबल कोट कॉलन स्मॉल, ठीक है ना। सो ट्राई टू अंडरस्टैंड हियर, फिर से मैं बता रहा हूं यहाँ पे इस जो ऑप्शन दिया इसके अनुसार से समझने की कोशिश कीजिए। फर्स्ट टाइम मैंने 44 एंटर किया, ये प्रिंट एंटर फर्स्ट नंबर तो ये एंटर फर्स्ट नंबर आया, इनपुट नंबर तो क्वेश्चन मार्क आया 44 मैंने एंटर किया, सो हमारा नंबर में 44 हुआ। नेक्स्ट टाइम एंटर सेकंड नंबर सो मैंने 55 एंटर किया, यहाँ पर नम टू 55 हुआ, ठीक है। स्मॉल इक्वल टू जीरो एंड बिग इज इक्वल टू जीरो, यहाँ पर मेरा बिग जीरो स्मॉल जीरो है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे नेक्स्ट कंडीशन यहाँ पे क्या है, इफ नंबर इज ग्रेटर देन नम टू, तो देखिए यहाँ पर नंबर में वैल्यू मेरा 44 है, इफ 44 इज ग्रेटर देन 55 दिस वन इज ट्रू और फॉल्स, यस एवरीवन टेल मी 44 is greater than 55, true or false? So it is false. False का मतलब हुआ, it is false. False means ये हमारा जो दिया हुआ है big equal to number, small equal to number, ये नहीं execute होगा। कौन सा होगा? ये वाला। Execute का मतलब ये वाला part नहीं हमारा अब ये होगा। Means forward ये line हमारा नहीं, कंपाइलर इसको एग्जीक्यूट करेगा। नेक्स्ट लाइन हमारा जो एल्स में जो ब्लॉक है ना, एल्स के अंदर जो भी पार्ट दिया हुआ है वो हमारा अब वर्क करेगा। तो एल्स में हमारा क्या है, बिग इज इक्वल टू नम टू, तो यहाँ पर हमारा हो जाएगा क्या, सीजर ट्राई टू अंडरस्टैंड, बिग इज इक्वल टू नम टू, बिग इज इक्वल टू दिस वन, बिग इज इक्वल टू नम टू, और नम टू में वैल्यू क्या है 55, तो 55 बिग हो गया। एंड सीजर स्मॉल इज इक्वल टू नम वन, स्मॉल इज इक्वल टू नम वन, और नम वन में वैल्यू क्या है 44, ठीक है। अब यहाँ पे एंड इफ मतलब मेरा इफ ब्लॉक खत्म हो गया, ओवर। देन नेक्स्ट वन इज प्रिंट बिगर नंबर इक्वल टू बिग, बिग में वैल्यू क्या है, हियर बिग में 55 है, तो बिगर नंबर इज इक्वल टू 55 आपके पास मैसेज आ रहा है इसी कारण से। नेक्स्ट वन इज प्रिंट स्मॉलर नंबर इज इक्वल टू, प्रिंट स्मॉलर नंबर, स्मॉलर नंबर इज इक्वल टू, स्मॉल में देखिए 44 है तो स्मॉलर नंबर इज इक्वल टू 44, इसी कारण से मैसेज आपको आ रहा है। नाउ अगेन इफ यू रन, सपोज आई एम एंटरिंग हियर, सो एवरी वन जस्ट इरेजर इज हियर, नाउ सी हियर एवरीवन, सो हियर अब इस चीज को मैं हटा रहा हूं, ठीक है ना। ट्राई टू अंडरस्टैंड, सपोज आई एम एंटरिंग द नेक्स्ट वैल्यू, एंटर यहाँ पे कर रहे हैं, एंटर फर्स्ट नंबर में मैंने 100 किया और एंटर सेकेंड नंबर में मैंने एंटर किया 90 किया, ठीक है ना। तो हमारा नम वन में क्या अभी हो गया, नम वन में मेरा 100 हो गया, नम वन इन नम वन द वैल्यू इज 100, नम टू द वैल्यू इज 90, राइट। ना अब देखिए हमारा प्रिंट जो स्टेटमेंट है एंटर फर्स्ट नंबर, तो एंटर फर्स्ट नंबर में मैंने 100 किया, जैसे ही 100 किया तो नम वन में हमारा 100 स्टोर हो गया। नेक्स्ट इज प्रिंट एंटर सेकेंड नंबर, तो एंटर सेकेंड नंबर का मैसेज आएगा आपके पास और आपने 90 एंटर किया, तो नम टू वेरिएबल में 90 आ गया। नेक्स्ट स्टेटमेंट इज स्मॉल जीरो बिग जीरो, तो मेरे पास एक वेरिएबल हो जाएगा स्मॉल जिसमें वैल्यू जीरो रहेगा और बिग जिसमें वैल्यू जीरो रहेगा। नेक्स्ट स्टेटमेंट इज दिस वन, इफ नम वन इज ग्रेटर देन नम टू, तो सी यार नम वन में वैल्यू हमारा क्या है 100 है, नम टू में वैल्यू क्या है 90 है, सो कंडीशन हमारा क्या हो जाएगा 100 इज ग्रेटर देन 90, सो वेदर इट इज ट्रू और फॉल्स, यस एवरीवन, सो इट इज ट्रू। सो जब भी ये ट्रू होगा तो ये वाला पार्ट एग्जीक्यूट होगा, इफ और एल्स के बीच में जो लिखा है वो एग्जीक्यूट होगा, जब फॉल्स होता है तो एल्स और एंड इफ के बीच में जो लिखा रहता है वो एग्जीक्यूट होगा। तो ये हमारा कंडीशन ट्रू है, तो एग्जीक्यूट कौन सा होगा, ये दो लाइन होगा, बिग इक्वल टू नम वन, बिग स्मॉल इज इक्वल टू नम टू, सो सी यार हमारा क्या हो जाएगा, स्मॉल इज इक्वल टू, यहाँ पे देखिए बिग इज इक्वल टू नम वन है तो हमारा क्या हो जाएगा, बिग इज इक्वल टू अब हो जाएगा बिग इज इक्वल टू नम वन, और नम वन में वैल्यू क्या है 100, नाउ सो बिग इज इक्वल टू अब 100 हो जाएगा, ये वैल्यू चेंज हो जाएगा, दिस वैल्यू विल बी चेंज्ड,
हमारा 100 हो जाएगा. नाउ सी नेक्स्ट वन, स्मॉल इज इक्वल टू नम टू. स्मॉल इज इक्वल टू क्या हो जाएगा? नम टू. स्मॉल इज इक्वल टू नम टू. स्मॉल में नम टू होगा, और नम टू में क्या है यहाँ पर सी अरबी का, नम टू में 90 है. सो नम टू हियर इज 90. ओके ना. सो इफ कंडीशन, ये कंडीशन ट्रू हुआ था तो हम एल्स में हम नहीं जाएंगे. जो कंडीशन ट्रू होगा तो हम इसके इफ और एल्स के अंदर में जो वही एग्जीक्यूट होगा, एल्स और एंड इफ के बीच में एग्जीक्यूट नहीं होगा. तो ये इफ और एंड इफ खत्म हो गया. नेक्स्ट वन इज प्रिंट बिगर नंबर और बिग. सो बिग में 100 है तो बिगर नंबर इज इक्वल टू 100. स्मॉलर नंबर इज इक्वल टू, स्मॉल में वैल्यू 90 है, स्मॉलर नंबर इज इक्वल टू 90. इन दिस वे दिस होल प्रोग्राम इज एग्जीक्यूटिंग. एवरीवन इज एबल टू अंडरस्टैंड और नॉट? यस सर. यस. तो अगर ये समझ में जब आया तो नेक्स्ट आप लोग ट्राई कीजिएगा बनाने के लिए कि दो नंबर दिया रहेगा, राइट अ प्रोग्राम टू डिस्प्ले द नंबर्स इन द रिवर्स ऑर्डर फॉर अ गिवन टू नंबर्स, बिटवीन टू गिवन नंबर्स, बिटवीन टू गिवन नंबर्स प्रिंट द नंबर्स इन द रिवर्स ऑर्डर. अब सी या कोई भी दो नंबर दिया रहेगा, सपोज फर्स्ट नंबर इज 44, सेकेंड नंबर इज 50. तो बिटवीन दीज टू गिवन नंबर रिवर्स ऑर्डर में आप नंबर को प्रिंट करना है. ऐसे क्वेश्चन भी रह सकता है, फर्स्ट टाइम आपने 55 एंटर किया और सेकेंड टाइम सपोज 10 एंटर किया. सो रिवर्स ऑर्डर में नंबर को क्या करना, प्रिंट करना है. ठीक है ना? यस सर नो? यस सर. सो इस क्वेश्चन को बनाइएगा आप लोग, और इस क्वेश्चन को बनाने के लिए आपको ये जो आज बताए हैं उसका यूज होगा. तो अपना आप लोग लॉजिक लगा के इसको बनाने का कोशिश कीजिए. ठीक है ना? अदरवाइज आई विल एक्सप्लेन इन द नेक्स्ट क्लास. बाय एवरीवन. क्लास इज ओवर. बाय सर. थैंक यू सर. बाय.